नमस्कार मित्रों, मेरे YouTube चैनल में आपका स्वागत है। मित्रों, मैं आज आपको जुकाम खांसी का आजमाया हुआ घरेलू नुस्खा लेकर आई हूँ। मित्रों, सर्दी शुरू होते ही जुकाम खांसी करीब करीब सबको हो जाती है। कभी कभी तो खांसी रुकने का नाम ही नहीं लेती और चाहे कितनी भी दवाइयाँ ले लो, पर इसमें हमारी भी थोड़ी गलती रहती है कि हम जरा सी जुकाम होते ही डॉक्टर के चले जाते हैं और अंग्रेजी दवाइयाँ ले लेते हैं। बस अंग्रेजी दवाई जुकाम को एकदम सुखा देती है और गला कफ के कारण जाम हो जाता है और फिर उस कफ को निकालने में डॉक्टर महीनों लगा देते हैं, पर जुकाम खांसी मिटती ही नहीं। लेकिन मैं आज आपको ऐसा उपचार बताऊंगी कि आपकी कैसी भी जुकाम खांसी 3 दिन में बिल्कुल मिट जाएगी। आप ध्यान से मेरी वीडियो को देखें और एक बार जरूर आजमाएं। इसके लिए आपको चाहिए अदरक, शहद, हल्दी और दूध। आपको क्या करना है, अदरक का रस निकाल लेना है। अदरक का रस मैंने निकाल लिया है। ये देखिए, ये करीब 1 सवा चम्मच अदरक का रस है। इसको हम गरम कर लेंगे। इसको मैं गरम कर लेती हूँ और फिर इसमें शहद मिलाएंगे। इसको गरम करके पहले इसको गरम कर लेते हैं, फिर ये गाढ़ा गाढ़ा हो जाएगा थोड़ा, फिर इसमें शहद मिलाएंगे। जितना अदरक का रस है उतना ही शहद इसमें मिलाना है। देखो, मैं इसको गरम करती हूँ। गरम करके ये थोड़ा गाढ़ा गाढ़ा हो जाएगा, तब इसमें अपन थोड़ा शहद मिला देंगे और इसको खूब गरम कर लें, जिससे ये बिल्कुल गरम हो जाए। तब ये थोड़ा गाढ़ा हो जाएगा। अभी 1 मिनट में गरम होता है। इसको मैं गरम कर लेती हूँ। फिर आपको इसमें बराबर का शहद मिलाना है। फिर शहद मिला के इसको थोड़ा निवाया निवाया आपको पीना है। ये मैंने गरम कर लिया है। अब इसमें 1 चम्मच शहद मिलाना है। 1 चम्मच शहद मिलाकर इसको गरम गरम आपको पीना है। इसको 1 चम्मच शहद मिलाना है। इस तरह इसमें शहद मिला देंगे और इसको थोड़ा गरम गरम ही पीएंगे। इस तरह मिला लेंगे इसको। ये थोड़ा गाढ़ा हो जाता है गरम करके, और इसको इस तरह मिलाकर बिल्कुल मिला लेंगे इसको, और इसको इसी तरह पीना है। थोड़ा गरम गरम निवाया निवाया इसको इस तरह पीना है। इस तरह का हो जाएगा ये। अब आपको क्या करना है, इसको 3 टाइम लेना है। इसी तरह इसको 3 टाइम लेना है और फिर शाम के टाइम ये इस तरह का हो जाएगा। देखो, इसको 3 टाइम लेना है। अगर 2 टाइम भी ले सकते हो आप। अगर ज़्यादा जुकाम है तो 3 टाइम ले सकते हो। इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। और फिर आपको गर्म दूध लेना है। दूध एकदम गर्म होना चाहिए, इस तरह। फिर इसको क्या करना है, शाम को रात को सोते समय पीना है। इसमें दूध में एकदम गर्म होना चाहिए, दूध बिल्कुल खौलता हुआ। इसमें थोड़ी हल्दी और थोड़ा घी मिलाना है। दूध में 1 चम्मच घी और हल्दी मिलानी है। तो इसमें हम हल्दी मिला देंगे। ये हल्दी है, इसमें हल्दी मिला देंगे। इस तरह दूध, इसमें 1 चम्मच घी मिला लेंगे। फिर इसको इस तरह घोल के और पीना है आपको शाम को सोते समय। दूध एकदम गर्म होना चाहिए। 1 चम्मच घी भी इसमें डाल देती हूँ। ये घी डाल दिया। अब इसको मिला लें। अब इसको अच्छी तरह मिला करके और रात को सोते समय पीना है। ध्यान रहे, दूध अच्छी तरह उबला हुआ होना चाहिए। और फिर आप देखेंगे कि आपकी दूसरे दिन ठंड जुकाम आधी रह जाएगी और तीसरे दिन तो बिल्कुल ही ख़त्म हो जाएगी। और बिल्कुल रामबाण ये इलाज है। एक बार ज़रूर आजमाएं। और आपको मेरी वीडियो पसंद आए
तो इसको लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। नमस्कार, धन्यवाद।